और तुमने तराजू ले लिया वो गंदा तोलने वाला या मंडी में कुंटल तोलने वाला, 1 ग्राम तोलना है उसको, 1 ग्राम तोलने में क्या करें छोटा वाला तराजू, ठीक है। तो वो जो मल्टीमीटर है वो एक तरह का तराजू, ये क्या है, एक तरह का तराजू, ये हम सबसे पहले 200 ओम रख सकते हैं। अब अगर वो रजिस्टर 200 के अंदर में होगा तब वो यहाँ दिखाएगा, अगर मान लो 200 ओम से ज्यादा हो तो फिर वो यहाँ